बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, मैं हूं शफकत सुल्तान और आपको अपने चैनल में वेलकम करता हूं। तो मैं लेकर आता हूं हेल्थ और ब्यूटी के रिलेटेड वीडियो और कुछ व्लॉग भी। तो दोस्तों, सर्दियां आ चुकी हैं, सर्दियों की आमद है, सर्दियां शुरू हो चुकी हैं और बहुत सारे लोगों को शिकायतें नज़ला, ज़ुकाम, खांसी या फिर चेस्ट इन्फेक्शन की। तो इन सब चीज़ों का एक ही इलाज, परफेक्ट इलाज होगा। तो मैं आपको चैलेंज करता हूं कि दवाई से आपको फ़र्क ना पड़े, लेकिन इस रेमेडी के इस्तेमाल से आपको ज़रूर फ़र्क पड़ेगा। तो वह पहले ही कब से आपको फ़र्क पड़ेगा। अगर आपको नज़ला है, खांसी है या ज़ुकाम है या फिर सांस का मसला है या आपको सांस का प्रॉब्लम होता है, तो वो लोग सर्दियों में इस रेमेडी का लाजमान इस्तेमाल करें। तो यार चलो इस रेमेडी को बनाने की तरफ कि इस रेमेडी को किस तरह बनाया जाए। लेकिन उससे पहले आप मेरे बहन भाइयों से रिक्वेस्ट है कि जिन मेरे बहन भाइयों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल के बटन को ज़रूर प्रेस कर दें, ताकि मेरे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके और मेरी कोई भी वीडियो आप लोगों से मिस ना हो। तो इस रेमेडी को तैयार करने के लिए सबसे पहले हमें एक खाली पैन चाहिए। अब इसमें हम करेंगे 2.5 कप पानी का शामिल। मैं 2 कप के हिसाब से बना रहा हूँ, आप जितने कप से बनाओ उस हिसाब से अपना पानी डाल देना। तो इसमें हम शामिल सबसे पहले करेंगे 2 कप पानी। और ये ऊपर आधा कप हमने इसमें शामिल किया है, ये 2.5 कप पानी शामिल कर दिया है। तो ये पानी आप इसको थोड़ा पहले उबाल कर लें। उसके पहले सबसे जो पहले इंग्रेडिएंट आपने शामिल करना है वो है जिंजर यानी अदरक। तो अदरक आपकी सांस की नाली की सफाई करती है। तो इसके बाद हमें जो दूसरा इंग्रेडिएंट चाहिए वो है दालचीनी, ये भी एंटीबैक्टीरियल होती है। और इसके बाद हमें जो तीसरा इंग्रेडिएंट चाहिए वो है लहसुन। 3 जो हमने लहसुन के लिए हैं, इसको आपने इसमें शामिल कर लेना है। तो यार ये भी एंटीबैक्टीरियल होता है, वायरल इन्फेक्शन और जरासीम से आप लोगों को बचाता है और ये आपको स्ट्रांग करता है, आपके इम्यून सिस्टम को बढ़ाता है और साथ साथ ये बढ़े हुए ब्लड प्रेशर को रोकता है और उसको लो करता है। तो इसके बाद जो हमारा अगला इंग्रेडिएंट है वो है ये इलायची, छोटी वाली इलायची इसको बोलते हैं, आपने ये भी शामिल कर सकते, बहुत ही बेनिफिट है। और इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है वो है लौंग। ये से 3-4 दाने आपने लौंग के लेन के इसमें शामिल कर देने हैं। और इसके बाद जो हम अगला इंग्रेडिएंट शामिल करने वाले हैं वो है लेमन ग्रास टी। इसकी जगह आपके पास जो भी हो, ब्लैक हो या ग्रीन हो, वो भी ऐड कर सकते हो। तो मैं इसमें शामिल कर रहा हूँ लेमन ग्रास। इसके बहुत फ़ायदे हैं, इसके मुकम्मल मेरी एक वीडियो है। अगर आप लोग इसके फ़ायदे जानना चाहो तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ जाकर देख सकते हो। तो यार इसको आपने हल्की आंच पर पकाना है 4 से 5 मिनट तक। जब ये अच्छी तरह पक जाए तो फिर इसको आपने इस्तेमाल करना है, वो मैं आपको इस तरीका बाद में बताने वाला हूँ। तो यार इसको हमने 5 मिनट तक पकाया। अब इसको ऊपर से आपने रख दिया ढक्कन, और ढक्कन उठाकर देखते हैं। आप ये देख सकते हो कि इसके कितना अच्छा कलर आ चुका है। आप इसको 5 मिनट तक पकाएं और इसका कितना अच्छा कलर आपको दिखाई दे रहा है। तो अब इंशाल्लाह इसमें मैं 2 इंग्रेडिएंट और शामिल करूंगा, वो मैं आपको बता रहा हूं। तो सबसे पहले हमने क्या करेंगे, इसको नीचे उतारेंगे और तो यार इसको अब मैं एक छन्नी लूँगा और कप में निकालूँगा। अब मैं इसको दोनों कप में निकाल दूँ। तो यार आप ये देख सकते हो कि इस चाय का कितना अच्छा कलर आया है। तो अब मैं इसमें जो चीज़ शामिल करूँगा वो है लेमन। अब इसमें आपने शामिल करना है लेमन। और अगर किसी को डायबिटीज़ नहीं है तो वो इसमें शामिल कर सकता है हनी यानी शहद को भी।
इससे इसका जायका और अच्छा हो जाएगा। तो इंशाअल्लाह ये एक अच्छा, बहुत ही अच्छा कहवा है, इसको आप इस्तेमाल करोगे, इससे आपका खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और चेस्ट इन्फेक्शन सब ख़त्म हो जाएगा इंशाअल्लाह। आप इसको एक दिन इस्तेमाल करोगे तो आपको खुद ही पता चल जाएगा। मैं आपको बताता हूँ कि आपने इसको यूज़ कैसे करना है। वैसे तो इसको आप हर टाइम इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन इसका जो अच्छा वक्त है वो रात को, आप रात के खाने के बाद इसको 1 कप इस्तेमाल कर लें। तो इंशाअल्लाह आप रात को इस्तेमाल करोगे और सुबह उठकर आपको खुद ही फ़र्क वाज़ा दिखाई देगा। और रात को इसके बाद आपने इसके ऊपर पानी नहीं पीना है। तो इंशाअल्लाह आप इसको जब एक दिन इस्तेमाल करोगे तो आपको इसका फ़र्क वाज़ा हो जाएगा। तो ये कुछ वीडियो थी, इसके हवाले से मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया। अगर आप लोगों को मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इंशाअल्लाह एक नई वीडियो के साथ हाज़िर होऊंगा। आपका दोस्त शफ़क़त सुल्तान। अल्लाह हाफ़िज़।